ओहो ओहो, गले में खिचखिच है। हमेशा दवाई लेना सही नहीं होता। सो इंस्टेड ऑफ मेडिसिन वी ऑलवेज लुक फॉर नानी दादी के नुस्खे। आई हैव अ क्विक फिक्स विच इज सिंपल एंड इफेक्टिव रेमेडी फॉर कोल्ड एंड कफ। कफ कैंडी बनाने के लिए अदरक और हल्दी को अच्छे से छील ले और उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उसको ग्राइंड कर दे। सेकने के बाद उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दे, उसे अच्छे से मिक्स कर ले। मेक श्योर कि उसमें कोई लम्प्स ना हो। सेकने के बाद उसमें ब्लैक पेपर, रॉक सॉल्ट और थोड़ी सी हल्दी और आखिर में थोड़ा सा घी। मिक्सचर ठंडा हो जाए उसके बाद उसकी छोटी छोटी गोली बना ले। उसके ऊपर थोड़ी सी पाउडर्ड शुगर छिड़क ले, जिससे एक दूसरे के साथ चिपके नहीं। छोटी सी गोली, बड़ा समाधान। You can consume small candy twice or thrice in a day. Do try this simple recipe and share your comment.